अरे पापा चिकन लेग पीस मुझे भी दो ना। मैं नहीं दूंगा, जाकर तुम दाल चावल खा लो। अच्छा ऐसी बात है तो रुकिए मैं आपको बताती हूँ। हाँ ये सही है, जल्दी से पापा दरवाजा खोलिए नहीं तो मैं दरवाजा तोड़ दूंगी। अच्छा बेटा ये लो चिकन लेग पीस। यहाँ लाइए, मैं पूरा खाऊंगी, मैं आपको नहीं दूंगी। आज तो मजा ही आ गया तरबूज खाने के बाद। ये क्या पापा तो तरबूज खा ही नहीं रहे, ये तो छिलका खाने लगता है, इनको छिलका पसंद है। अरे पापा ये लीजिए, मैं आपके लिए पूरा छिलका ले आई। मुझे पता है आपको तरबूज नहीं छिलका पसंद है, इसलिए मैं छिलका ले आई। ये लीजिए। अरे पापा ये देखिए मम्मी ने मुझे आइसक्रीम दिलाई है। अच्छा ऐसी बात है, लाओ देखो। अरे ये क्या, ये तो बहुत मीठी है। अरे पापा आपने मेरी पूरी आइसक्रीम खा ली ना, मैं आपको शिकायत करती हूँ मम्मी से, जो आपने पैसे चुराए हैं बेड के नीचे। रुकिए, अरे मम्मी ये देखिए पापा ने बेड के नीचे पैसे चुराया है। दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।